बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अर्राहिम माह शब्बान में रिजक लिखा जाता है खुदारा ये गलती कभी ना करना मोहतरम नाजरीन औरत चाहे मर जाए लेकिन माह शबान में झाड़ू लगाते वक्त ये ग़लती कभी ना करे सारा रिस्क डूब जाएगा क्योंकि इस महीने में रिस्क लिखा जाता है अगर औरत यह गलती नहीं छोड़ेगी तो घर में कभी रिस्क दौलत और बरकत हासिल नहीं कर सकेगी बहुत से लोग ज़्यादा से ज़्यादा रिस्क हासिल करने के लिए दौलत हासिल करने के लिए बहुत सी तस्बीहात पढ़ते हैं नवाफिल पढ़ते हैं करते हैं कि किसी तरह से इनके पास दौलत आ जाए उनके घर से कभी रिस्क ख़त्म ना हो लेकिन क्या आप जानते हैं कि घर में रखा हुआ एक झाड़ू कैसे आपके रिस्क को डबो सकता है एक झाड़ू कैसे आपके कारोबार को मुतासर कर सकता है ये झाड़ू जिसे हम बहुत मामूली सा समझते हैं इसको आम मत समझें ये आपके घर को रिस्क दौलत से भर और सकता अगर झाड़ू लगा के ये गलतियां करना रिस्क घर में, लिखा तो जाता में है। आने वाले रिस्क को डबो सकती है कहते हैं जिस घर में हर वक्त सफ़ाई रहती है वहाँ रिस्क की कमी नहीं आती और उस घर से बरकत कभी ख़त्म नहीं होती आपने सुना होगा और हदीस पाक में भी आता है कि बावज़ु रहने से रिस्क दौलत में इजाफा होता है क्योंकि पकीजगी अल्लाह पाक को बहुत पसंद है जो लोग खुद को और घर को पाक साफ रखते हैं वो रज्क दौलत से कभी महरूम नहीं रहते हर वक्त रज्क के दरवाजे उनके लिए खुले रहते हैं और जो लोग सफाई का ख्याल नहीं रखते घर में हफ्ते बाद झाड़ू लगाते हैं घर से मकड़ी के जाले साफ़ नहीं करते वो घर बरक़त से महरूम हो जाता है तो आज आप लोगों को औरत की ऐसी गलती के बारे में बताने जा रहा हूँ कि माह बान में झाड़ू लगाते वक्त कभी ना करें अगर वो चाहती है कि घर में रिस्क दौलत की बरसात हो तो वो अपनी इन गलतियों को छोड़ दे। पहले नंबर पर जो औरतें घर में प्लास्टिक का झाड़ू इस्तेमाल करती हैं वो झाड़ू लगाने के बाद अच्छी तरह धो कर रखें कुछ ख़वातीन ऐसे ही झाड़ू मारकर दीवार के साथ लगा कर रख देती हैं जरासीम और गंदे मादे इसके साथ लगे रहते हैं जो घर में नहोसत का बास बनते हैं प्लास्टिक का झाड़ू हमेशा लगाने के बाद धोकर रखना चाहिए झाड़ू लगाते वक्त औरत की एक सबसे बड़ी गलती जो पूरा घर ले डूबती है पूरे घर में बेबरकती आ जाती है वो ये है कि झाड़ू लगाने के साथ साथ गाने सुनना जी हाँ दोस्तों बहुत से घरों में औरतें या तो अपने कानों में हैंड फ्री लगा लेती हैं या ऊंची आवाज में गाने लगा देती हैं और सोचती हैं चलो गाने सुनने के साथ साथ घर की सफाई भी हो जाएगी और टाइम भी जल्दी गुजर जाएगा लेकिन इनको ये नहीं पता ये जो गाने वो सुन रही हैं वही इसके घर से सारी बरकत ले जाएंगे औरत ऐसा कभी ना करे खासकर शबान के महीने में जिन औरतों को ये बुरी आदत है गंदी आदत है कि सफाई के साथ साथ घर में झाड़ू लगाने के साथ साथ पूछी मारने के साथ साथ कपड़े धोने के साथ साथ म्यूज़िक लगा लेती हैं वो ये गलती कभी ना करें इस माह मुबारक में जो औरत घर में झाड़ू लगाते वक्त साथ साथ या हफीज़ों या सलाम बढ़ती रहती है शबान की बरकत से उस घर से कभी रिस्क खत्म नहीं होता माह शबान के बरकत वाले इस पाक महीने में औरत कभी भी नंगे सर और नंगे पांव झाड़ू ना लगाए कहीं ऐसा ना हो ये छोटी सी गलती इसके लिए और इसके घर वालों के लिए बेबरकती का सबब बन जाए क्योंकि ये वो महीना है जिसमें अगली जिंदगी के आने वाले वक्त का फैसला होना होता है अच्छी बुरी तकबीर का फैसला होना होता है अगर वो अपनी आदतें नहीं छोड़ेगी तो उसके लिए और घर वालों के लिए मुश्किल पैदा हो सकती हैं जो औरतें झाड़ू लगाते वक्त सर के बाल भी कूड़े में फेंक देती हैं वो ऐसा करने से बाज आ जाएं। वरना सारी बरकत चली जाएगी हमेशा झाड़ू लगाने के बाद जो बाल होते हैं इनको अलग से इकट्ठा करके महफूज जगह पर रख दिया करें अगर घर में झाड़ू टूट कर गिरने लगे तो फ़ौरन तब्दील कर लें क्योंकि जब झाड़ू ज़्यादा इस्तेमाल हो जाता है तो वो टूटने लग जाता है और ख़वातीन इसको धागे से बांध बांध कर गुजारा करती रहती हैं ऐसा कभी ना करें अगर वक्त पर झाड़ू तब्दील ना किया तो वो टूटा हुआ झाड़ू घर में आने वाली बरकत को तोड़ सकता है और घर में गुर्बत के डेरे डाल सकता है अपने बेडरूम या किचन में झाड़ू कभी मत रखें जो औरतें सफाई करने के बाद बेडरूम या किचन में झाड़ू रख देती हैं वो बेबरकती को अपने घर में आने की खुद दावत दे रही होती हैं झाड़ू हमेशा बाहर सहन में रखें और छुपा कर रखें झाड़ू कभी भी खुले आम नज़र नहीं आना चाहिए झाड़ू के ऊपर गलती से भी पैर मत रख देना वरना जिंदगी भर गुर्बत में डूबे रहोगे आपने अक्सर देखा होगा लोग लोहे के ऊपर पाँव रखने से बड़ी सख्ती से मना करते हैं क्योंकि अक्सर जो उजार होते हैं वो लोहे के बने हुए होते हैं और अगर कोई गलती से इसके ऊपर पाँव रख देता है तो वो आदमी बड़े गुस्से के साथ उसकी तरफ देखता है इस तरह झाड़ू के ऊपर कभी भी आपने पाँव नहीं रखना बहुत से घरों में झाड़ू से जानवर को मारा जाता है आपने देखा होगा घरों में चूहे को झाड़ू से मारा जाता है मेंढक सांप बिल्ली कुत्ता इस तरह के जितने भी जानवर हैं इनको झाड़ू से कभी मत मारें ऐसा करने से आपको गरीबी से भुगतना पड़ सकता है अपने घर का झाड़ू कभी किसी दूसरी औरत को ना दें वरना जो नुकसान होगा वो आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा ऐसा ख़ासकर गाँव के लोगों में होता है एक औरत दूसरी औरत के घर जाकर झाड़ू मांग लेती है और कहती है थोड़ी देर तक वापस कर दूंगी हरगिज़ अपने घर में इस्तेमाल होने वाला झाड़ू किसी दूसरी औरत को ना दें दोस्तों इस तरह की और भी बहुत सी गलतियां हैं ये जो बड़ी बड़ी गलतियां थीं ये मैंने आपको बता दी औरत कभी भी शबान ये गलतियां ना करे इन फिर देखेगी घर में कितनी बरकत आना शुरू हो जाएगी रिजक दौलत में अजाफा होना शुरू हो जाएगा दोस्तों अल्लाह पाक ने हम सब को रिजक दौलत से नवाजा है लेकिन हम एक बात को भूल बैठे हैं कि जब भी अल्लाह से दुआ मांगें तो बरकत की दुआ मांगा करें हमारा जो सबसे बड़ा मसला है वो यही है कि बरकत नहीं है जब बरकत आ जाएगी तो सुकून भी होगा उलाद भी होगी उलाद ताबेदार भी होगी और घर में रिस्क भी आएगा और कभी ख़त्म नहीं होगा घर में बीमारी नहीं आएगी घर वालों में प्यार मोहब्बत पैदा होगा सारे मसले हल हो जाएंगे सिर्फ़ एक बरकत की वजह से अल्लाह पाक से बरकत के लिए ज़रूर दुआ मांगा करें और तमाम हजरात नमाज का अहतमाम लाजमी करें क्योंकि नमाज पढ़ना हर मुसलमान मर्द और और औरत पर फ़र्ज है नमाज हमें बेहयाई और बुराई से रोकती है नमाज शितान का मुंह काला करती है दुआ है कि अल्लाह ताला मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी बारगाह इलाही में कबूल और मंजूर फरमाए आमीन सुमा आमीन मोहतरम नाज़रीन। कमेंट बॉक्स में एक बार सुबहानल्ला लिख दें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके शुक्रिया